बेटे रेलवे ग्रुप डी के सवाल को हल्के में ना लिया करो, लंका लगा देते हैं। सवाल देखो ये वाला, वैल्यू पुटिंग से तो आप कर लोगे, बेसिक से बताओ। a प्लस वन बाई ए बराबर के है ए स्क्वायर माइनस वन बटे ए स्क्वायर का मानना है। स्क्वायर करने पर आएगा, कोई फॉर्मुला नहीं लगाना है। a प्लस वन को a से भाग देंगे तो क्या आएगा, वन प्लस एक बटा ए बराबर के, यही आएगा। पूछा क्या है भाई, ए स्क्वायर को ए स्क्वायर से भाग देंगे, वन माइनस एक बटे ए स्क्वायर आपसे पूछा है। अगर यहां से एक बटे ए की वैल्यू निकालने तो वन उधर चला जाएगा, के माइनस वन, यानी कि मुझे यहाँ पे एक बटे ए की जगह के माइनस वन रखना है। के माइनस वन का स्क्वायर हो गया। और आप मुझे बताओ के माइनस वन का स्क्वायर क्या होता है, के स्क्वायर प्लस वन माइनस टू के, यही होता है। अब जब वन ये अंदर माइनस से गुणा होगी तो ये वन से वन कट जाएगा, तो क्या आएगा, माइनस का के स्क्वायर प्लस का दो के। और